ठीक है, बहुत अच्छा। चलो, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। हाँ, दोनों साइड चेक करने हैं हर। ओ नो नो नो, हम सीधे जाएंगे फिर आगे निकलेंगे। हाँ, थोड़ा कोई बात नहीं, पीछे जाओ फिर आगे चलेंगे। चलो, अपने हिसाब से करो, कोई दिक्कत नहीं। खुद काटो यहाँ पे, कैसे करना है, कितनी जगह आपके लिए चाहिए, वो सब देखो। जगह का यूज करना सीखो, कम जगह में गाड़ी को बैक करना है हमें, बस बस बहुत है, बहुत है, बहुत है इतना। देखो यही यहाँ, आप यहाँ भी होते ना तब भी आपकी गाड़ी निकल जाती, यहाँ भी होते, एक्स्ट्रा क्यों जाना है ना, ये ध्यान रखना है। कभी कभी कम जगह होती है, उस टाइम आपको बचानी पड़ेगी अपनी गाड़ी, क्या करोगे उस टाइम, इसीलिए बता रहा हूँ कि आपको ध्यान रखना है। चलो चलो, अब चलो आ जाओ, फुल काट दो, फुल फुल काटो भाई, क्लच पे पैर रहेगा। चलो, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। स्टॉप, तेज ब्रेक मारा था, ब्रेक धीरे धीरे। स्टॉप कहा, ये थोड़ा ना कि हमें इमरजेंसी आ गई। रुकेगा कितना सेकंड में, 5 सेकंड में, चाहे आप तेज चल रहे हो या धीरे चल रहे हो, ठीक है, रुकेगा 5 सेकंड में, क्योंकि पीछे वाले को टाइम मिलेगा ना। चलो फिर चलो, चलो अब, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत ज़बरदस्त। यही करने हैं आपको, गाड़ी स्मूथली उठानी, ताकि दूसरे को पता चले